यार मैं अभी किसी से भी मिलता हूँ तो मैं उससे दो सवाल ज़रूर करता हूँ। क्या तुमने कभी ट्रेन में ट्रैवल करा है? और अगर करा है तो तुम ट्रेन को ज़्यादा कन्वीनियंट मानते हो कि किसी और मोड ऑफ ट्रांसपोर्ट को कन्वीनियंट मानते हो लॉन्ग रूट पर जाने के लिए? तो सबका आंसर एक ही निकला कि हम ट्रेन को ज़्यादा कन्वीनियंट मानते हैं कि उसके अंदर आराम से ट्रैवलिंग हो जाती है, ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आती, इसलिए ट्रेन को ज़्यादा प्रेफर करते हैं लोग। लेकिन अभी जो मैंने कुछ टाइम पहले खबर सुनी उसको सुन के मैं तो पूरा शॉक हो गया था कि यार इंडियन रेलवेज का प्राइवेटाइजेशन होने जा रहा है। जब मैंने पहली बार ये तीनों वर्ड साथ में सुने, इंडियन रेलवे का प्राइवेटाइजेशन होने वाला है, मैं टोटली शॉक था कि यार आखिर ये चीज़ कैसे हो सकती है। इंडियन रेलवे एक बहुत इंपॉर्टेंट मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट है हमारे पब्लिक के लिए। रोज बेसिस पे लाखों लोग ट्रैवल करते हैं ट्रेन के अंदर। अभी लॉकडाउन सिचुएशन में ज़रूर ये चीज़ अभी बंद हो रखी है, लेकिन अगर नॉर्मली हम देखा जाए तो रेलवेज़ को ज़्यादा लोग प्रेफर करते हैं ट्रैवलिंग करने के लिए, एक प्लेस से दूसरे के लिए। होम प्लेस से जॉब प्लेस तक भी लोग आजकल ट्रेन का यूज़ करते हैं। कई मेट्रोपॉलिटन सिटी के अंदर, मुंबई, कोलकाता, दिल्ली के अंदर ट्रेन का रेगुलर बेसिस पे यूज़ किया जाता है। स्टूडेंट्स हो गए, वर्कर्स हो गए, एम्प्लॉयज़ हो गए, किसी ऑफिस के किसी भी टाइप के लोग हमें ट्रेन के अंदर ट्रैवल करते हुए मिलते हैं। और ट्रेन एक बहुत इंपॉर्टेंट मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट है इंडियंस के लिए। इंडियंस को ट्रैवल करने के लिए सबसे पहला जो माइंड में मीन्स आता है वो सबसे पहले ट्रेन ही आता है। लेकिन अगर इंडियन गवर्नमेंट इंडियन रेलवे इसका प्राइवेटाइजेशन कर देगी, फिर ये जो पब्लिक सेक्टर है क्या ये पब्लिकली रह जाएगा या नहीं, ये सवाल मेरे माइंड में जब आया तो मैंने इसके ऊपर रिसर्च स्टार्ट करी। और रिसर्च करने के बाद मेरे को पता चला कि एक्चुअली ये चीज़ प्राइवेटाइजेशन जो इंडियन रेलवेज में होने जा रही है ये एक अलग कंसेप्ट है, और डिसइन्वेस्टमेंट जिसे माना जा रहा है वो अलग चीज़ है। तो ये कई अलग अलग व्यूज़ में निकल के आए कि इंडियन रेलवे से प्राइवेटाइजेशन होना बैड इम्पैक्ट में आ सकता है। कई प्योर सेक्शन हो गए, मीडियल फैमिलीज हो गई, उनके लिए प्रॉब्लम खड़ी हो सकती है। और कई लोग इसे बहुत अच्छा स्टेप भी मांग रहे हैं। इससे कई लोगों का सोचना है कि इससे इकोनॉमिक बूस्टअप मिलेगा हमारी कंट्री को, और डेवलपमेंट ऑफ फ्यूचर जनरेशन के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद रहेगा। लेकिन इन सारे व्यूज़ के बेस पे हम कंक्लूजन नहीं ला सकते कि आखिर ये प्राइवेटाइजेशन है कैसा। तो आज की वीडियो में भी यार हम सिर्फ बात करने जा रहे हैं कि जो इंडियन प्राइवेटाइजेशन हो रहा है रेलवेज़ का, कि आखिर कितना वैल्यूएबल है और कितना इंपॉर्टेंट है, और क्या इसके फ़ायदे और क्या नुकसान है। हम ये सारी चीज़ें आज की वीडियो में समझने की कोशिश करते हैं। तो हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल लॉ विद लव। और आज की वीडियो है इंडियन रेलवेज़ के प्राइवेटाइजेशन के ऊपर पे। आखिर क्यों, कब और कैसे ये प्राइवेटाइजेशन किया जाने वाला है इंडियन रेलवेज के अंदर, आज हम इन तीनों टॉपिक्स के ऊपर बात करने जा रहे हैं। तो पहले जो सवाल मेरे सामने आया कि लोग इसे डिसइन्वेस्टमेंट मान रहे हैं कि ये एक गवर्नमेंट की स्ट्रेटजी है कि डिसइन्वेस्टमेंट करने की। पहली बात तो मेरे पर्सनल रिव्यू के अंदर मैं मोदी गवर्नमेंट ने जितने भी वर्क करे उनकी बहुत सराहना करता हूँ। मेरे को वो कहीं हद तक बहुत ही सही लगते हैं कि यार मोदी गवर्नमेंट बहुत अच्छे अच्छे स्टेप्स ले रही है हमारी पब्लिक के वेलफेयर के लिए। इसी बीच जब मैंने ये खबर सुनी तो मैं थोड़ा सा सोच में पड़ गया कि आखिर प्राइवेटाइजेशन कैसे करने जा रही है। इस पे जब मैंने अलग अलग आर्टिकल्स और लोगों के व्यूज़ देखे तो पता चला कि लोग इसे एक डिसइन्वेस्टमेंट मान रहे हैं गवर्नमेंट का। लेकिन यार ये डिसइन्वेस्टमेंट नहीं है। यहाँ पर गवर्नमेंट अपना जो रेलवे सेक्टर है वो किसी और पब्लिक से जो लेकर प्राइवेट कंपनी को नहीं दे रही है। यहाँ पर मिनिस्ट्री जो है वो इंडियन गवर्नमेंट के पास ही रहेगी, किसी और के पास नहीं जा रही है। तो पहला जो लोग इसे डिसइन्वेस्टमेंट समझ रहे हैं उसे समझना लोगों को बंद करना होगा कि ये डिसइन्वेस्टमेंट नहीं है। अब सवाल उठता है कि आखिर गवर्नमेंट ऐसा क्यों कर रही है, आखिर गवर्नमेंट को इंडियन रेलवे का प्राइवेटाइजेशन करने की थिंकिंग क्यों लानी पड़ी। यार 2019 यानी 2019 की स्टार्टिंग में ही मिस्टर रेलवे मिनिस्टर मिस्टर पीयूष गोयल ने हम सबको बता दिया था कि इंडियन रेलवेज प्राइवेटाइजेशन होने जा रहा है बहुत जल्द, और चेयरमैन वी के यादव ने भी इस बात को सपोर्ट करा था। लेकिन अब 2020 को 1 जुलाई 2020 को इस बात को परफेक्टली मैंने देख लिया और ये प्रूफ हो गया कि एक्चुअली प्राइवेटाइजेशन होने वाला है इंडियन गवर्नमेंट द्वारा रेलवेज के अंदर। इसी वजह से 151 यानी 151 मॉडर्न ट्रेन इंट्रोड्यूस की गई हैं इंडियन रेलवे के अंदर, जो 109 रूट ऑफ पेयर्स पर चलेंगी, जिस पूरे प्रोजेक्ट की कॉस्ट है 30,000 करोड़। अब बात आती है आखिर ऐसा गवर्नमेंट को क्यों करना पड़ रहा है। तो इसके पीछे का रीज़न सिंपल है यार। पहला तो ये कि लोग सोचते हैं कि यार इंडियन गवर्नमेंट बहुत ज़्यादा पैसा कमा रही है, अटूट पैसा है लोगों के पास रेलवेज़ के अंदर। रेलवे मिनिस्ट्री हद से ज़्यादा पैसा कमाती है, इतने बड़े बड़े चार्जेस लेती है टिकट के। लेकिन ऐसा नहीं है, इंडियन रेलवेज हमें बहुत ज़्यादा लॉस में चल रहा है। ये बात फैक्ट है, क्योंकि इंडियन रेलवे का ऑपरेशनल कॉस्ट उसकी ऑपरेशनल रेवेन्यू से बहुत कम है, बहुत ही ज़्यादा कम है। उसका रेवेन्यू
बहुत ही कम होता है, जिससे वो अपने कॉस्ट भी बियर आउट नहीं कर पाती कई बार। ये एक प्रॉब्लम है जो इंडियन रेलवे बहुत लंबे टाइम से सफ़र कर रही है। इसी की वजह से प्राइवेटाइजेशन का स्टेप लेना पड़ रहा है। इसी वजह से ये बात उठी है कि इंडियन रेलवेज का प्राइवेटाइजेशन किया जाना चाहिए। इसलिए ये टॉपिक ने गर्मी पकड़ी है और ये टॉपिक एक्चुअली में इम्प्लीमेंट किया जा रहा है, यही रीज़न है। अब लोग सोचते हैं यार इंडियन रेलवे तो पैसा बहुत कमाती है, लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूँ इंडियन रेलवे पैसे कमाने के सिर्फ दो तरीके हैं। एक तो टिकट्स, जो हम और आप ट्रैवल करते हैं उसके बदले में जो हम टिकट्स खरीदते हैं उससे इनकम होती है, लेकिन उससे इतनी कुछ खास इनकम नहीं होती है, क्योंकि वो फेयर बहुत ही लो प्राइस होते हैं कंपेरिजन किया जाए अकॉर्डिंग टू कॉस्ट जो इम्प्लीमेंट होता है, या फिर जो भी कॉस्ट वो इंडियन रेलवेज लगाती है उसके बदले में वो बहुत ही फेयर और लो प्राइस होते हैं। और दूसरा होता है फ्लाइट, यानी कि इंडियन रेलवेज की जो मालगाड़ियाँ होती है जो एक जगह से दूसरी जगह स्टॉक कैरी आउट करती है उससे, और मेन इनकम इस समय इंडियन रेलवेज की उसी स्टॉक्स फ्राइट यानी कि फ्राइट रेल यानी कि मालगाड़ी से ही हो रही है। मालगाड़ी से जितना अर्निंग होती है उसी से इंडियन रेलवेज फिलहाल चल रहा है। टैक्स टिकट से इतना कुछ ज़्यादा वो रेवेन्यू जनरेट नहीं कर पाते हैं। इसके अलावा पेंशन देनी होती है, सैलरीज पे आउट करनी पड़ती है, मेंटेनेंस करना पड़ता है, इतने सारे खर्चे होते हैं। इससे रेवेन्यू जो होता है वो बिल्कुल 1 रुपये के आसपास आके रह जाता है। 1 रुपये जस्ट फिगर बता रहा हूँ, लाख या करोड़ के अंदर। तो मान लीजिए आपने 100 रुपये की इन्वेस्टमेंट करी, आपको रिटर्न में सिर्फ 1 रुपये का रेवेन्यू मिल रहा है, तो क्या एक सफिशिएंट रेवेन्यू मानोगे आप? बिल्कुल नहीं मानोगे। आप लॉस में चले जाओगे और ऐसे लॉस से बियर करने के लिए बहुत प्रॉब्लम्स आती जाएंगी। यार गवर्नमेंट का रोल क्या होता है? गवर्नमेंट का इकलौते मोटिव होता है कि वो अपने पब्लिक का वेलफेयर करे, और पब्लिक के वेलफेयर के लिए योजनाएं लानी पड़ती हैं। हमारे जैसी डेवलपिंग कंट्री जी हाँ, इंडिया एक डेवलपिंग कंट्री है। बहुत टाइम से सुनते आ रहे हैं इंडिया इज माई कंट्री बोलते थे प्लेज के अंदर, अब वो इंडिया इज माई कंट्री से इंडिया इज ए डेवलपिंग कंट्री हो चुका है, लेकिन डेवलप नहीं हुई है। और डेवलप करने के लिए योजनाओं का आना बहुत ज़रूरी है, और योजनाओं के लिए पैसे का होना बहुत ज़रूरी है, तभी तो वो योजनाएं कैरी आउट की जाएंगी। लेकिन अगर इंडियन गवर्नमेंट का पैसा ऐसी लॉसेस बियर करने में जाएगा तो आखिर कब डेवलपमेंट होगा, ये सवाल खड़ा होता है। और इसी वजह से प्राइवेटाइजेशन करना पड़ रहा है कई अलग अलग चीज़ों का, और इसी वजह से इंडियन रेल्स का भी प्राइवेटाइजेशन हो रहा है। अब इंडियन रेलवेज में आउटसोर्सिंग का फॉर्मूला यूज़ कर रही है। आउटसोर्सिंग एक्चुअली में होता क्या है? ये आउटसोर्सिंग अपन कह सकते हैं कि मान लीजिए कोई कंपनी है, उसके अंदर बहुत सारे काम होते हैं, मेंटेनेंस का काम होता है, क्लीनिंग का काम होता है, क्योंकि रोज़ लोग आते हैं अलग अलग वर्क कैरी आउट करते हैं, पेपर्स का यूज़ होता है, लंच ब्रेक होते हैं, तो बहुत सारा गार्बेज होता है। गार्बेज की क्लीनिंग वगैरह से के लिए अलग अलग बहुत सारे ऐसे काम होते हैं जो एक कंपनी के अंदर कैरी आउट करते हैं, अनदर देन उनका जो मेन मोटिव होता है कंपनी में। उसके अलावा तो अगर कंपनी के बाकी सारे एक्सपेंसेस और बाकी सारा टाइम इन सब चीज़ों में चला जाएगा तो वो उसका जो मेन मोटिव है वो कैसे पूरा करेगी? इसीलिए वहाँ पर अलग अलग लोगों को हायर किया जाता है, वो अलग अलग टास्क कैरी आउट करते हैं। जैसे क्लीनिंग के लिए कोई कंपनी या फिर कुछ मेम्बर्स को हायर किया जाता है, वो क्लीनिंग देखते हैं पूरी कंपनी का। ऐसा पर्सनली भी होता है कि यार अगर जितने भी लोग बिल्डिंग अपार्टमेंट रहते हैं तो कई बार होता है कि बिल्डिंग में मेंटेनेंस की जो रीज़न होता है, मेंटेनेंस के लिए अलग अलग कंपनी को हायर किया जाता है। वो लिफ्ट की मेंटेनेंस, अलग अलग बिल्डिंग्स की मेंटेनेंस, या फिर बिल्डिंग्स में जो भी डिफॉल्ट आ रहा है उन सब की मेंटेनेंस के लिए कंपनी रिस्पॉन्सिबल होती है, और कंपनी टेक केयर करती है ऐसे जितने भी मेंटेनेंस या फिर डिफॉल्ट्स आते हैं उन सबको। इसी को आउटसोर्सिंग कहते हैं, और ऐसा ही इंडियन रेलवे करने जा रही है। इंडियन रेलवे ट्रेन का आउटसोर्सिंग करने जा रही है। ट्रेन की मेंटेनेंस के लिए प्राइवेट कंपनी को हायर किया जा रहा है, और वो इससे रेवेन्यू जनरेट कर पाएगी, और जितने भी लॉसेस रेलवेज को हो रहे हैं वो कहीं ना कहीं इनकर कर पाएगी। प्राइवेटाइजेशन का बेस्ट एग्जांपल हमारे सामने है तेजस। जो ट्रेन तेजस है वो एक पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप पर रन कर रही है, वो जिसके अंदर जो बहुत ही अच्छा रिस्पॉन्स मिल रहा है, उससे रेवेन्यू भी इंक्रीज़ हो रहा है। लेकिन अब सवाल उठता है कि प्राइवेटाइजेशन के सिर्फ फ़ायदे हैं, लेकिन ऐसा होता नहीं है। एवरी कॉइन हैज़ अ टू फेस। इसी तरह यार जो ये रेलवेज़ का प्राइवेटाइजेशन है इसके भी एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस हम दोनों के सामने आ रहे हैं। तो पहले यार मैं डिसएडवांटेजेस डिस्कस करना ज़्यादा पसंद करूँगा। तो डिसएडवांटेजेस यार सबसे पहला जो डिसएडवांटेज है वो ये है, नाम ही क्या है, प्राइवेट कंपनी। भाई प्राइवेट कंपनी का मेन मोटिव क्या होता है? कैपिटलिस्ट कंपनी होती है, उनका मेन एम होता है प्रॉफिट अर्न करना। तो यार कब अगर प्राइवेट कंपनी एंटर करेगी तो वो पब्लिक वेलफेयर नहीं देखेगी, वो अपना वेलफेयर देखेगी और अपने प्रॉफिट की तरफ काम करेगी। ये होगा, प्राइसेस इंक्रीज होंगे, टिकट के फेयर इंक्रीज हो सकते हैं, जिससे बहुत प्रॉब्लम आ सकती है। और जो सोशल वेलफेयर का जो मोटिव होता है रेलवेज का, वो कहीं ना कहीं लॉस हो सकता है। इसके अलावा और भी चीज़ें हो सकती हैं, जैसे कि अकाउंटेबिलिटी।
अकाउंटेबिलिटी को हम कह सकते हैं कि यार अगर कोई एक्सीडेंट हो जाता है, खुदा ना खासा होना नहीं चाहिए, लेकिन मान लीजिए कभी कोई एक्सीडेंट हो जाता है, उसके पीछे कौन रिस्पॉन्सिबल हो, ये बहुत बड़ा सवाल हमारे सामने खड़ा होता है। इसके अलावा जो पेंशन होती है और जॉब सिक्योरिटी होती है, वो जो अभी लोग काम कर रहे हैं, वो जिनको इंडियन रेलवे पेंशन देती है, उनका क्या होगा, उनकी जॉब लॉस होने के भी चांसेस हैं। ये कुछ डिसएडवांटेजेस हैं वो सामने निकल के आ रहे हैं प्राइवेट पब्लिक पार्टनरशिप के, अगर इंडियन रेलवेज का प्राइवेटाइजेशन हो रहा है। इसके लेकिन एडवांटेजेस भी हैं यार, गुड फैसिलिटीज़ मिलेंगी हमें, नई नई फैसिलिटीज़ मिलेंगी, टाइम पर आएंगी ट्रेन, फायदे हैं, करप्शन कम हो जाएगा, एफिशिएंसी बढ़ेगी, टाइम पर आएगी ट्रेन। लेकिन यार मेरा पर्सनल ओपिनियन इस पर है कि यार पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप इंडियन रेलवेज का लोगों को प्रैक्टिकली लग रहा होगा कि यार फ़ायदेमंद है, लेकिन कहीं ना कहीं मेरे को ये चीज़ थोड़ी सी अफेक्टिंग लग रही है, क्योंकि रेलवेज को ज़्यादातर मिडल और पुअर सेक्शन ऑफ इंडिया प्रेफर करते हैं डेली बेसिस पे। कई पुअर फैमिली के लोग डेली बेसिस पे ट्रैवल करते हैं रेलवे से, क्योंकि उनके पास अपना पर्सनल कोई मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट होता नहीं है, वो रेलवे को ही अपना पर्सनली यूज़ करते हैं डेली बेसिस के अंदर। कई स्टूडेंट्स होते हैं वो भी रेलवेज़ को यूज़ करते हैं, तो उन सबको कहीं ना कहीं उनकी लाइफस्टाइल में बहुत बड़ा इफेक्ट आ जाएगा। और मैं सोचता हूँ ये प्राइवेटाइजेशन अगर हुआ तो ये कहीं ना कहीं हम सब के बीच में एक तरीके से सेक्शन डिवीज़न क्रिएट कर देगा। क्लास डिवीज़न जो होता है, जो अलग अलग क्लासेस होती हैं, पुअर, मिडिल, हायर, रिच, इन सब के बीच में क्लास डिवीज़न डेवलप हो जाएगा। ये मेरा पर्सनल थिंकिंग है, ऐसा हो सकता है, क्योंकि अगर प्राइवेट कंपनीज एंटर करेंगी तो फेयर इंक्रीज कर देंगे, और फेयर इंक्रीज होने के बाद ये तो फिर कंपटीशन हो जाएगा फ्लाइट। हमारे एक्स रेलवे चेयरमैन ने तो ये भी कहा था कि प्राइवेटाइजेशन एक सॉल्यूशन नहीं है रेवेन्यू जो लॉस हो रहा है उसको इनकर करने का। ये एक तरीके से लॉस या फिर एक अलग तरीके की प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है, जैसा कि एयर इंडिया के साथ हुआ था। एयर इंडिया के प्राइवेटाइजेशन के बाद जो चीज़ें सोची थी वैसी नहीं हुई, चीज़ें चेंज हो गई, सिचुएशन चेंज हो गई, सर्कमस्टेंसेस चेंज हो गए, तो उस तरीके का रिजल्ट हमें नहीं मिला। तो वैसा ही कहीं इंडियन रेलवेज के साथ ना हो जाए। तो ये सारे कुछ क्वेश्चन हैं जिनका जवाब देना गवर्नमेंट को की रिस्पॉन्सिबिलिटी है, और मैं सोचता हूँ कि ये क्वेश्चंस का जवाब वो देना ही चाहिए। और स्टेशन से रिलेटेड भी मेरे को कुछ प्रॉब्लम्स क्रिएट होती हैं यार। हम सब जानते हैं कोरोना की सिचुएशन के अंदर मोदी जी ने कहा था कि घर पे रहिए, बाहर मत निकलिए, ज़रूरत पड़ने पर ही बाहर निकलिए, लेकिन हम सब जानते हैं कई ऐसे लोग हैं जिनके पास रहने के लिए घर भी नहीं है, वो सड़क के आसपास रहते हैं या फिर वो किसी ऐसी जगह पे रहते हैं जहाँ पर हम सोच भी नहीं सकते, हम जाने से भी घबराते हैं, वो ऐसी जगह पे रहते हैं। और कई लोग हैं जो स्टेशन के पास रहते थे, स्टेशन पे ही कई बार 1-2 दिन के लिए रुकते थे जब ट्रेन लेट होती थी या फिर उन्हें कुछ 1-2 घंटे काम होता, तो वो ट्रेन स्टेशन पर ही अपना टाइम स्पेंड करते थे। कई ऐसे सेक्शन हैं पीपल के। तो यार इन लोगों के साथ क्या होगा, इन लोगों का जो एक इकलौती जो जगह रहने की वो भी इनसे छिन जाएगी। ये मेरे माइंड में एक कंसेप्ट है यार, इस चीज़ से अफेक्ट कर सकते हैं। आप चाहो भी तो इन लोगों को किसी दूसरी जगह शिफ्ट नहीं कर पाओगे, और प्राइवेट कंपनीज इनका ध्यान नहीं रखेंगी, ऐसा मैं सोचता हूँ। कोई भी प्राइवेट कंपनी का ध्यान नहीं रखने वाली, इनसे रिलेटेड कोई भी स्टेप वो नहीं लेने वाली, और स्टेप लेंगी भी तब भी ये कहीं ना कहीं कमी पड़ती रहेगी। और स्टेप लेने के बाद फिर वो बिल्कुल भी नहीं अलाउ करेगी ऐसे लोगों को थोड़ी देर भी बैठने के लिए या फिर थोड़ी देर भी स्टेशन पर स्टे करने के लिए। तो ऐसे बहुत सारी प्रॉब्लम्स हैं जो प्राइवेटाइजेशन करने पे आ सकती हैं, और गवर्नमेंट की ये रिस्पॉन्सिबिलिटी समझता हूँ मैं कि वो इन सारे क्वेश्चंस को अपने माइंड में रख कर प्रैक्टिकली सोच कर ही किसी पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप में एंटर करें। एंड आई होप ऐसा कुछ हमें आगे सुनने मिले और ऐसी कोई न्यूज़ मिले, पॉजिटिव न्यूज़, जिससे हम ऐसे माइंड के व्यूज़ क्लियर कर सकें। टिल देन स्टे सेफ, स्टे होम, और प्लीज़ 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 ज़रूरत पड़ने पर ही घर से बाहर निकलिए, क्योंकि बाहर कोरोना बहुत ज़्यादा फैल रहा है और सिचुएशन दिन ब दिन वर्स होती जा रही है, और इकोनॉमिक क्राइसिस भी हमारी बढ़ती जा रही है। इन सारी सिचुएशन से हमें डर के नहीं बल्कि साथ रहकर एक साथ लड़ना है। सो आई होप स्टे होम, स्टे सेफ एंड स्टे हेल्दी। टिल देन कंटिन्यू वॉचिंग माई चैनल। और हाँ, एक और गुड न्यूज़ जो मैंने आपसे बोली थी आने वाली है, वो यही है कि अब मैं इंस्टाग्राम पे भी आ चुका हूँ लॉ विद लव को लेके। इंस्टाग्राम, फेसबुक और व्हाट्सअप, जीमेल, सब जगह लॉ विद लव अवेलेबल है। और अगर आपको अपने व्यूज शेयर करने हो, आप चाहते हो मैं किसी टॉपिक पे वीडियो बनाऊं, या आप मेरे चैनल पे किसी टॉपिक पर वीडियो लेकर आना चाहते हैं, तो आप मेरे को मैसेज कर सकते हैं डायरेक्टली। आपको बहुत जल्दी रिस्पॉन्स मिलेगा। टिल देन बाय बाय, ऑल द बेस्ट, स्टे सेफ।